वेलकम। तो गाइस एक्चुअली मेरे को खांसी मेरी बिल्कुल ठीक नहीं हो रही, खांसी करते करते वॉमिटिंग हो जा रही थी, इसलिए लौंग और अदरक अदरक को लेके देखो मम्मी ने पहले इसको तवे पे भून लिया है। जब ये अच्छे से मतलब गर्म हो जा रहा है तो इसको मम्मी उतारने के बाद इसको उतार लेगी, मतलब जितना आपको लेना है। मम्मी ने तो 8-10 लिए लौंग, फिर इसको कूट लेगी। देखो अभी गर्म हो रही है अच्छे से। जब ये थोड़ा सा कलर हो जाएगी तो इसको पाउडर बना लेगी लौंग को कूट के। तो आप भी ऐसा फाइन पेस्ट बना लीजिए इसका। फिर इसमें अदरक डाल के कूट लेगी मम्मी इसलिए कह रही है कि अदरक को नहीं छान रही है और ना इसका रस निकाल रही, क्योंकि मम्मी सोच रही है अदरक एकदम बारीक हो जाएगा तो इसको भी मतलब मुँह में डाल के चूस लेंगे, इसीलिए इसका जूस फिर जो रहेगा इसको फेंक नहीं रही है मम्मी। इसी में दोनों को मिला देगी। ये देखिए गाइस, और बारीक कर लेगी इसको। फिर इसका रस इसी लौंग वाले में ही मतलब मम्मी को डाल दूँ, इसमें डाल देगी। देखिए ये देखिए इसको अच्छे से पीसने के बाद ये देखिए एकदम बारीक हो गया पेस्ट। और इसी में ही फिर मम्मी शहद लेगी। शहद क्योंकि कड़वा होगा, ज़्यादा ही गले में लगेगा, तो इसलिए इसका लौंग ये देखिए शहद फिर ज़्यादा डाल रही है मम्मी, इसीलिए कि कम लगेगा। अब वही इसको फिर ये देखिए अच्छे से फिर इसको मिला लेंगे। इसको मिलाने के बाद भी ना पकाना है, ऐसा नहीं। देखो ये फिर इसको रख दे थोड़ा सा पकने के लिए, ज़्यादा नहीं खौला रहे हैं, एकदम हल्का सा मतलब ये हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा पकाने से फिर काला कलर हो जाएगा इसका, क्योंकि शायद फिर जलने लग जाएगा। ये देखिए फिर अब इसको ठंडा करके गाइस इसको फिर पीना चालू कर दूँगी मैं। और इसको ऐसा है कि दिन में खाना खाने के बाद जब मेरे ज़्यादा खांसी हो रही तो मैं 2-3 दिन बार इसको पीऊँगी। पूरे दिन भर 2 या 3 बार इसको ज़रूर लूँगी गाइस।